नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और आप सभी का हमारे यूटूब चैनल ब्यूटी टिफ्स एंड ट्रिक में स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो मैं फ्याने स्क्रीन के बारे में बनाया हूँ जो आपको कुछी दिनों में गोरा चमकदार वा गुलूइंग ल देता है और आपके चहरे को बेदाग वा सुन्दर मना देता है दोस्तों सभी की यही चाहत होती है कि उनका चहरा बेदाग हो किसी भी परकार के दागधब्बे ना हो चहरा एकदम साफ सुन्दर वा चमकदार मना रहे जिसके लिए फ्रेंट्स आप बहुं से ब्यूटी प हो सकते हैं आधिस सभी जानकारी होना बहुंत ही जरूरी होता है तो फ्रेंट्स आज में आवसम गोल्ड क्रीम का रिवीव कर रहा हूं यहां वीडियो आप सभी के लिए बहुंत ही यूजफूर रहेगा जिसमें मैं बताऊंगा इसके साइड एफेक्ट बेनिफेट और इ देखे फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है आप हमारे यूट्यूब चैनल ब्यूटी टीफ्स एंड ट्रिक को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को जरूर दबाए जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिपिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यह है फ्रेंट्स आवसम गलो क्रीम जिसके इंग्रेडियन्स है है इस परकार के इंग्रेडियन्स वाले क्रीम फियनेस क्रीम होता है जो हमारे चेहरे को गोरा चमकदार वा गोलेविं होने के लिए चेहरे पर हुए skin problem जैसे जोरी जहाई दाग धब्बे पिंपल के काले निसान आखों के नीचे डाक सलकल ब्लेक हेड्स एंड वाइट हेड्स एंड बिले मेंसे pigmentation को बहुत ही असानी से remove करता है कुछ ही दिनों में जिसका result भी बहुत ही अच्छा है आप इस cream को medical store सपर बहुत ही असानी से खरी सकते हैं जो आपको 20 ग्राम के एक tube में मिलता है अब हम जानते हैं इसे यूज करने का सही तरीका तो इस cream को केवर रात में ही लगाना होता है गलती से भी इस cream को दिन में मत लगाईए नहीं तो आपके चहरे को पहले से भी ज़्यादा खराब कर देगा इस cream को थोड़ी सी मात्र में लेकर रात में लगाए और सुबा जल्दी धोले अब हम इसके side effect जानते हैं तो इसके यूज से चहरे की skin पतली हो जाती है skin पर readiness, itching, छोटे छोटे बाल, हदीश के side effect हो सकते हैं इस cream को यूज करने से पहले डॉक्टर की सलहा लेना बहुत ही ज़रूरी होता है तो I hope friends यहाँ वीडियो आप सभी के लिए useful रहा होगा तो please वीडियो को like and share करे और हमारे YouTube चैनल को subscribe करे यदि आपको इस cream से जूड़ झाल